अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू कुकिंग सीक्रेट्स। नाज़रीन, आज हम आपको अरवी कीमा बनाना सिखाएंगे। किसी भी सब्ज़ी में कीमा या गोश्त डालने से ना सिर्फ उस सब्ज़ी का मज़ा दुबाला हो जाता है, बल्कि आपके घर में वो अफराद जो कि नॉर्मली सब्ज़ी नहीं खाते, वो भी खाने पर मजबूर हो जाते हैं। तो आप अपनी सब्ज़ियों में कीमा या गोश्त ज़रूर ऐड किया करें ताकि घर के तमाम अफराद उन्हें खा सकें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इस रेसिपी की कंप्लीट वीडियो हमारे चैनल पर देखिए।